Make your point on the News Hour. Join Arnab every night on the News Hour with your question. Ask your question and join the debate. We have big breaking news coming from Arunachal Pradesh. It's going to be a big setback for the government now, with the governor's decision being squashed in the latest Supreme Court verdict. We have Rhythm. We will have Rhythm in just a bit on this story. But remember, the discretionary powers of the governor of Arunachal Pradesh was something that was under the Supreme Court scrutiny. And it seems that the verdict has clearly gone against the present government of Arunachal Pradesh. That is what we are given to understand. And what exactly has the Supreme Court pronounced in its verdict? We are waiting to hear. Today was the verdict on a batch of petitions dealing with the discretionary powers of the governor to summon or advance the assembly sessions of Arunachal Pradesh. Remember, there was a major controversy there with the overthrowing of the chief minister of Arunachal Pradesh. Let me go across to my colleague Rhythm for more on this. Rhythm, what exactly does the verdict say, and what impact can it have on the present government of Arunachal Pradesh? A huge impact, Afrida. In fact, the big breaking news that's coming in from the top court is going to be seen as a huge bolt for the BJP government. There was a political crisis that had been triggered off in the state of Arunachal Pradesh in December, when the governor had in fact set up an agenda to, he had discretionary powers to call for an assembly, after which there was the ouster, a political crisis in Arunachal Pradesh, after which there was the ouster of the Congress-led Nabam Tuki government. Yes. Today, the Supreme Court, let me break it down for our viewers, has firstly, what they've done is restored the Congress government back in the state of Arunachal Pradesh. The governor's discretionary powers for now have been quashed and set aside as unconstitutional. Are we saying Nabam Tuki could be back as the chief minister now? Yes, absolutely, Afrida. That is the big breaking news that's coming in. Nabam Tuki government has been restored as it was pre-December 2015 session, or what had happened with the governor calling for a session of the assembly. To break this down, really what is happening is there was the proclamation and president's rule had been imposed in the state of Arunachal Pradesh in January, after the governor's actions calling for a breakdown of law and order machinery in the state of Arunachal Pradesh. The Congress government had protested against it in the top court. They have been restored back. The governor's decision has been quashed by a constitution bench of the top court. देश का सबसे बहुत बड़ा उच्च न्यायालय है, उसी से हम उम्मीद कर सकते हैं. तो उनका जैसे उम्मीद को वो पूरा किया है, क्योंकि ये देश का रक्षा हुआ है और ये देश का संविधान का रक्षा हुआ है, डेमोक्रेसी को ये बचाया है. इस प्रकार से जो बीजेपी और बीजेपी का नेता लोगों ने चुने हुए सरकार को एक एक करके वो हटाने के लिए कोशिश किया, गैर कानूनी है, उसको देश का जो उच्च न्यायालय से हम लोग को ये मिल गया, जस्टिस मिल गया है, प्रोटेक्शन मिल गया है. और इसी प्रकार इस प्रोटेक्शन से सारा प्रदेश में, सारा देश में उसका रक्षा होगा. सर, व्हाट यू हैव टू से इन इंग्लिश सर टू द सुप्रीम कोर्ट वर्डिक्ट? This Supreme Court's verdict today is a historic verdict, and this will pave way for all of the states in the country to protect the healthy democracy in the country. And this is a historic and remarkable judgment which we are expected by the people of this country. इसका interpretation क्या है कि जो आपकी सरकार थी उसको क्या restore किया गया है? क्या interpretation है इस judgment का सर? अभी का जजमेंट में जो गवर्नर ने 9 दिसंबर को जो असेंबली सेशन को प्रीपोन किया वो बर्कास्ट किया गया है, और जो असेंबली सेशन में एजेंडा जो सेट किया वो बर्कास्ट किया है, डिप्टी स्पीकर ने जो ऑर्डर पास किया वो उसको भी बर्कास्ट कर दिया गया है, और 15 दिसंबर में जो स्थिति था वो वापस आ गया है. तो 15 दिसंबर की स्थिति ये थी कि सरकार आपकी थी उस वक्त वहाँ पे? इस वक्त सरकार हमारा था, और उसी जो जजमेंट का अनुसार पर सरकार वापस आ गया है. अब नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन क्या है आप इसके बाद? इसके बाद मैं प्रदेश में वापस जाऊंगा और अपना पार्टी लोगों से बात करूंगा, और हमारा जो विधायक है कांग्रेस का जो 47 जो MLAs है उन सब से हम लोग मीटिंग बुलाएंगे, उनसे बात करेंगे,
और जो भी चर्चा जो भी पार्टी का अंदर में जो भी विचार होगा वो विचारधारा के अनुसार पर हम लोग फैसला करेंगे। क्या इसके बाद कोई कॉन्फिडेंस वोट लेने की बात होगी आपकी तरफ से, क्योंकि कुछ डिफेक्शन हुआ था, तो अब क्या वापस जाने के बाद क्या कोई कॉन्फिडेंस? वो कोर्ट जो फैसला करेगा उस हिसाब से हम लोग जाएंगे। अभी जो जो भी कानूनी तौर पर जो भी करना चाहिए वो हम लोग करेंगे जी। मतलब फाइनली जो जजमेंट के हिसाब से आपकी जो सरकार जो 15 दिसंबर की थी स्टेटस उसको वापस कर दिया, उसको वापस कर दिया है। अभी डिटेल्स ऑफ द जजमेंट कॉपी अभी मिलना बाकी है, उसको डिटेल्स को मिलने के बाद में मैं डिटेल्स में फिर आपको मीडिया में आऊंगा। जबरन उसमें एक इमरजेंसी स्थिति करके एक प्रेसिडेंट रूल लागू किया, राष्ट्रपति शासन लागू किया, फिर उसके बाद उसको हमारा जो एक कांग्रेस वाली जो गवर्नमेंट था उसको भंग किया, और जो संविधान का जो शेड्यूल 10 को जिस प्रकार से उसको वो नाकार करते हुए किस प्रकार से उन्होंने एक जो एंटी डिफेक्शन बिल को जो लॉ को उसको कानून के खिलाफ करते हुए एक नया सरकार बनाया कालिको पुल के नेतृत्व में, तो ये एक बहुत बड़ा एक प्रेसिडेंस या एक मैसेज गया था। लेकिन अब जिस प्रकार से हमारे जो अभी जो सुप्रीम कोर्ट ने जो जजमेंट दिया है, एक वर्दिक दिया है, ये एक सब लोगों को एक अच्छा एक मैसेज गया हुआ है, और ख़ास तौर हमारे जो बीजेपी के जो हमारे दोस्त हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा एक चांटा है। इसलिए मैं चांटा कहूँगा क्योंकि अभी आज के दिन में अभी गुवाहाटी में अमित शाह जी के जो नेतृत्व में एक मीटिंग हो रही है, और वहाँ जो नेडा जिसको कहते हैं नॉर्थ ईस्ट, जो हमारा एक डेमोक्रेटिक अलायंस जो एक एंटी कांग्रेस पार्टीज के एक गठन उन्होंने किया, उसमें आप देख सकते हैं कि जिस प्रकार से आज पीपीए का अगर वो राज है, अगर कालिको पुल अच्छा से काम कर रहा है, उसमें वो क्यों अभी आज वो जाके बीजेपी उनको शामिल होना है बोल के उन्होंने ये कदम उठाया है। ये एक साजिश है कि सब जितने भी स्टेट्स हैं हमारे कांग्रेस रूल स्टेट्स है उसको तोड़ना है और बीजेपी में इनको शामिल कराना है। वो खुद अपना वो बलबूते पे वो चुनाव तो नहीं लड़ेंगे, लेकिन वो ऐसा करके बैकडोर से करके गवर्नमेंट तोड़ के वो सरकार बनाने के लिए वो कोशिश कर रहे हैं। कि ये जो आज का जो मैसेज है इट शुड गो टू द पीपल, उनके पास दिलों में जाना चाहिए कि देखिए कि यहाँ एक कानून और व्यवस्था, कानून का जो एक रक्षक है उन्होंने जो जस्टिस दिया है इसको हम बहुत ही स्वीकार करते हैं। अपने दोस्त जो है जो हमारे जितने भी MLAs हैं उनसे भी मेरा गुंजाइश है कि एज बिकॉज सुप्रीम कोर्ट जस्टिस दिया है और उसके जितने भी यहाँ के जो हमारा पब्लिक है वो भी सपोर्ट कर रही है कांग्रेस गवर्नमेंट को, वो वापस आएँ और फिर हमारा जो पहले जैसा जिस प्रकार से मंत्रिमंडल उन्होंने संभाला था वैसे ही कांग्रेस का नेतृत्व में सरकार बनाना चाहिए। क्योंकि इसमें जो प्रक्रिया रहेगा कि फ्लोर टेस्ट भी होगा और उसके बाद लोगों का जो भावना है वो उनको जो कांग्रेस के प्रति जो पब्लिक ने रखी थी वो उसको फिर उसको हम लोगों को उजागर करना। नंबर होंगे सर फ्लोर टेस्ट के लिए? देखिए फ्लोर टेस्ट का नंबर में देखिए सब ये कांग्रेस ही थे, तो सबसे पहले यही बात है। जब आप फ्लोर टेस्ट का बारे में जब हम बात करते हैं कि मैं अपना जो जितने भी पुराना साथी उनसे भी मैं संपर्क में रखा हूँ और उनसे भी पता है कि वो कांग्रेस के खिलाफ नहीं थे, लेकिन यही जो अपने जो मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी जो गलत फहमियाँ हुई थी उसको हम बैठ के हम उसको दूर करा सकते हैं। इसलिए वो लोगों मैं इनवाइट करता हूँ कि वो वापस आके कांग्रेस सरकार को फिर उसको संभाले। मोदी जी को ना तो संविधान में यकीन है ना जनतंत्र में यकीन है। वो जिस तरह से तानाशाही से इस देश को चलाना चाहते हैं, विपक्षी सरकारों को तोड़ रहे हैं, विपक्षी सरकारों को गिरा रहे हैं, संविधान के विरुद्ध काम कर रहे हैं, विपक्षी सरकारों को चलने नहीं दे रहे हैं। दो बार सुप्रीम कोर्ट को से इतना जबरदस्त तमाचा लगा है मोदी सरकार को, पहले उत्तराखंड में और अब अरुणाचल प्रदेश में। मुझे लगता है कि वो इससे सबक लेंगे मोदी जी, और देश में जनतंत्र को, संविधान को इज्जत करेंगे, जनता द्वारा चुनी हुई सरकारों की इज्जत करेंगे, और दिल्ली में भी अब सरकार को चलने देंगे। ये एक इंटरप्रिटेशन का मामला था कि के अधिकारों को लेकर के गवर्नर, ये कोई इंटरप्रिटेशन नहीं है, गवर्नर के पूरे फैसले को पलट दिया गया। ये कोई इंटरप्रिटेशन का मामला नहीं है, सीधा सीधा तानाशाही है, सीधा सीधा सरकारों को तोड़ने की कोशिश है, सीधे सीधे
पार्टियों को तोड़ के और प्रेसिडेंट्स रूल लगाने के नापाक कोशिशें हैं जो अरुणाचल प्रदेश में और उत्तराखंड में सामने नजर आई हैं, और मुझे उम्मीद है कि अब दिल्ली सरकार को भी ठीक से चलने देंगे इन दो जजमेंट्स के बाद. इट इज इट्स विक्ट्री फॉर डेमोक्रेसी, दैट इज इन सिंपल टर्म्स आल्सो लाइक दैट. इट वाज वेरी अनफॉर्चुनेट ऑफ हिज यू नो एक्सीलेंसी द गवर्नर अरुणाचल प्रदेश हु हैड इम्पोज्ड द प्रेसिडेंट रूल जस्ट फॉर फिक्सिंग.